हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। वेलकम माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम हिमांशु विश्वकर्मा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको मैं दिखाता हूँ डेल का कीबोर्ड वायरलेस जो है, डेल वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस। ओके, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ। और ये मुझे पड़ा हुआ है, इसकी प्राइस हुई है, इसमें तो लिखा हुआ है 1399 रुपये, बट ये मुझे मिला है 1355 रुपये का। ओके, तो ये मेड इन चाइना है और इसकी क्वांटिटी एक ही है। ओके, और ये मैन्युफैक्चर होके आया है बेंगलोर से। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डेल की अनबॉक्सिंग करते हैं, डेल कीबोर्ड की। तो ये है कीबोर्ड और बगल में माउस रखा हुआ है। तो इसे निकालता हूँ। चलिए, मेरा एक हाथ है, एक हाथ से निकालते हैं। चलो कोई बात नहीं। ये माउस है, कीबोर्ड और अंदर कुछ है, कुछ नहीं भी। चलो इसको साइड में रखते हैं और आपको दिखाता हूँ इसको। चलो इसके पन्ने में सारे निकाल दें, इसके पॉलिथीन निकाल दें, साइड में करें। पॉलिथीन साइड में हो गई। ये एक कीबोर्ड है। आपको कैसा लगा ये कीबोर्ड, प्लीज़ लाइक करना। ये वायरलेस कीबोर्ड इसलिए लिया हूँ क्योंकि मुझे मोबाइल में यूज़ करना है। वायर वाला यूज़ करना होता तो मैं कंप्यूटर में यूज़ करता, इसलिए मैं अभी वायरलेस लिया हूँ। ये वाईफाई है, कीबोर्ड और माउस का दोनों ऐड रहते हैं। और ये कीबोर्ड है, ये डेल का ही है। इसमें बैटरी का भी चिन्ह भी दिया है, जब ये बैटरी खत्म हो जाएगी तो वापस आ जाएगा। ये है। ओके, तो अच्छा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। इसके कीबोर्ड जो है, इसके बटन बहुत स्मूथ है, स्मूथ एकदम। हल्का सा प्रेस करो, स्मूथ। इतना पतला, मतलब 1 इंच का है, 1 सेंटीमीटर ये पतला है। ऊपर किनारे साइड का, और फिर बेच का ले लो तो 1 इंच का। और इसमें 2 स्टैंड हैं। फर्स्ट स्टैंड ये है छोटा वाला, और दूसरा दोनों, मतलब एक ही है स्टैंड, इसमें 2 दिए हैं। ये स्टैंड अच्छा है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और इसमें सेल दिया है, सेल लगाने के लिए ऑप्शन दिया है। इसमें 2 सेल लगते हैं, छोटे छोटे स्मॉल, छोटे लगते हैं, उस एक साथ में आते हैं। एक माउस में लगता है बड़ा सा, और छोटे 2 इसमें लगते हैं कीबोर्ड में। तो इसे चलिए फिट करता हूँ। मैंने जैसे पहले ही बता दिया, ये मेड इन चाइना है। ये कीबोर्ड और माउस, वाईफाई तीनों आप देख सकते हैं। मुझे तो बहुत अच्छा लगा और मैं इसका यूज अभी तो किया, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। आप कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा, और मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं सेंड कर दूँगा। ओके, तो आप परचेस कर सकते हैं। ये इसमें एक सेल लगते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक ही सेल लगता है इसमें, और उसमें 2 लगते हैं। ये इसमें बड़ा सा लगता है। और वो जो प्लास्टिक का, वो निकालने के लिए सेल को, मतलब बहुत ही अंदर है तो उसको निकालने के लिए। और ये वाईफाई रखने के लिए बैकअप है अलग से, उसी के अंदर। इसको ऐसे फिट करके ऐसे कर सकते हैं।
ऐसे ऐसे तो ऐसे निकालता हूँ। ये मुझे तो रखना नहीं है, इसको बाहर रखना है। ये फिट हुआ और ये कीबोर्ड है, वो माउस है और अच्छा भी है। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना और सब्सक्राइब करना इस वीडियो को और लाइक करना प्लीज़ यार। ओके, तब तक के लिए बाय बाय, हैव गुड डे, थैंक यू।